number 5. Here x is equals to cos theta minus cos 2 theta and y is equals to sin theta minus sin 2 theta. Divide dx find करना है students, यहाँ पर parametric equations है, x and y is in the form of theta, तो दोनों function का with respect to theta derivation करना होगा और फिर divide by dx. तो now the first here function x is equals to cos theta minus cos 2 theta. Now the differentiation with respect to theta, we get dx by d theta. Cos theta means minus sin theta. Minus cos 2 theta का क्या होगा? cos का derivation minus sin 2 theta and 2 theta का derivation वापिस, that is 2. Now here minus sin theta minus minus plus 2 sin 2 theta, that is final answer 2 sin 2 theta minus sin theta, that is called the dx by d theta. So ye hua dx by d theta. Now the same y function with respect to derivation theta, y is equals to sin theta minus sin 2 theta. Here with respect to theta, derivation karenge dy by d theta, sin theta means cos theta, sin 2 theta ka derivation hoga cos 2 theta, 2 theta ka derivation wapis 2, that is we get dy by d theta. Now the next step, dy by dx, that is dy by dx means dy by d theta upon dx by d theta. Dy by d theta is equals to cos theta minus 2 cos 2 theta upon here 2 sin 2 theta, 2 sin 2 theta minus sin theta. So ye ho gaya student dy by dx. Okay, now next example number 6. X is equals to a into theta minus sin theta and y is equals to a into 1 plus cos theta. Here x is equals to a into theta minus sin theta. Differentiation with respect to theta, we get dx by d theta. Here a constant, theta ka with respect to derivation 1 and sin theta ka derivation hoga 1 minus, yani sin theta ka cos theta, we get 1 minus cos theta. Now y is equals to here a into 1 plus cos theta. Differentiation with respect to theta, we get dy by d theta. A constant, 1 ka 0, aur cos ka derivation kya hoga students? Minus sin theta. That is final answer minus a sin theta. Okay? Now dx by d theta mil gaya, dy by d theta mil gaya. Now next dy by dx. Dy by dx, that is the dy by d theta upon dx by d theta, where dx by d theta is equals to not zero. Now dy by d theta, that is minus a sin theta upon a into 1 minus cos theta. Okay, and now 1 minus cos theta की फॉर्मूला आपके पास है. ओके, यहां पर a कट हो गया. 1 minus cos theta, that is 2 sin square theta by 2. थीटा बाय 2 एंगल हुआ तो sin थीटा को भी आप थीटा बाय 2 के एंगल में कन्वर्ट कर सकते हो. sin 2 थीटा की फार्मूला आपके पास है 2 sin थीटा cos थीटा, बट sin थीटा की फार्मूला क्या होगी? 2 sin थीटा बाय 2 * cos थीटा बाय 2. एंड नाउ डिनोमिनेटर 1 minus cos थीटा, दैट इज 2 sin स्क्वायर थीटा बाय 2. हियर 2 2 कट. ओके, एंड 1 टाइम्स sin theta cut. Here remaining is cos theta by 2, cos theta by 2 upon sin theta by 2, or aage minus sin as it is, we get minus cot theta by 2 is the answer. Okay, next example number 7, an important question. X is equals to sin cube t upon under root cos 2 t, y बराबर cos cube t upon under root cos 2t. X and y both are dependent on t. Then differentiation with respect to t, we get dy by dt and dx by dt.
and then find the dy by dx. Now the first, x is equal to sin cube t upon under root cos 2t, differentiation with respect to t, we get dx by dt, डिवाइडेशन रूल से अप्लाई होगा, डिनोमीटर में डिनोमीटर स्क्वायर रूट कैंसल यानी कॉस टू टी, हियर रूट कॉस टू टी एज इट इज इनटू न्यूमरेटर डेरिवेशन क्या होगा स्टूडेंट, साइन क्यूब का थ्री साइन स्क्वायर टी इनटू साइन टी का वापिस कॉस टी माइनस हियर डिनोमीटर कॉस टू टी एज इट इज कॉस स्क्वायर यानी रूट कैंसल हो गया. नाउ डिनोमेटर एज इट इज न्यूमरेटर का डेरिवेशन, नाउ न्यूमरेटर एज इट इज दैट इज द साइन क्यूब टी इनटू डिनोमेटर का डेरिवेशन रूट एक्स, तो स्टूडेंट्स क्या होगा रूट एक्स का वन अपॉन टू रूट एक्स दैट इज वन अपॉन टू रूट एक्स टू रूट कॉस टू टी इंटू ओके रूट एक्स का वन अपॉन टू रूट एक्स इंटू एक्स का फिर से करना होगा यानी कॉस टू टी का वापिस करेंगे माइनस साइन टू टी और टू टी का वापिस डेरिवेशन क्या होगा स्टूडेंट्स टी. ओके नाउ नेक्स्ट हियर डिनोमीटर में डिनोमीटर्स एज इट इज कॉस टू टी नाउ टेकिंग एलसीएम हियर मल्टीप्लाई ओके टू टू कट हियर टू टू कट हो गया. ओके नाउ यहां पर रूट कॉस टू टी मल्टी होगा तो क्या होगा यहां पर रूट कैंसल हो जाएगा मीन्स कॉस टू टी इंटू थ्री साइन स्क्वायर टी इंटू कॉस टी माइनस एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस साइन क्यूब टी इंटू साइन टू टी. ओके एंड नाउ द नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर हम चेंज करते हैं साइन टू टी की फॉर्मूला है आपके पास व्हाट इज द फॉर्मूला टू साइन टी इंटू कॉस टी. ओके नाउ नेक्स्ट स्टेप हियर सेकेंड थिंग ये एलसीएम लिया एलसीएम यहाँ पे मल्टी हुआ इंटू अंडर रूट ऑफ कॉस टू टी डिनोमीटर में मल्टी होगा. नाउ नेक्स्ट स्टेप हियर न्यूमरेटर में से कॉमन निकलेगा साइन टी एंड कॉस टी आर कॉमन. ओके नाउ साइन टी इंटू कॉस टी कॉमन हियर साइन टी एंड कॉस टी कॉमन दैट इज थ्री कॉस टू टी थ्री कॉस टू टी वन टाइम साइन टी एज इट इज रहेगा वन टाइम साइन टी एंड कॉस टी कॉमन हियर साइन टी एंड कॉस टी कॉमन दैट इज ऑल्सो द हियर साइन टू टी मीन्स टू एज इट इज हियर टू साइन स्क्वायर टी. ओके साइन टी कॉस टी कॉमन और टू एज इट इज एंड साइन क्यूब टी एज इट इज वन टाइम साइन टी कैंसल हुआ हियर साइन क्यूब टी. नाउ डिनोमीटर कॉस टू टी इंटू अंडर रूट ऑफ कॉस टू टी एज इट इज. ओके नाउ नेक्स्ट सेकेंड वाई फंक्शन जो है वो वाई फंक्शन का हम डेरिवेशन करेंगे. ओके हियर वाई फंक्शन इज इक्वल्स टू कॉस क्यूब टी अपॉन अंडर रूट ऑफ कॉस टू टी सेम पैटर्न से हम डी वाई बाई डी टी फाइन करेंगे. ओके नाउ नेक्स्ट यर डी वाई बाई डी टी डिनोमीटर में डिनोमीटर स्क्वायर दैट इज कॉस टू टी रूट कैंसल हो जाएगा नाउ न्यूमरेटर में डिनोमीटर एज इट इज यानी कॉस टू टी एज इट इज कॉस क्यूब का डेरिवेशन थ्री कॉस स्क्वायर टी इंटू कॉस का डेरिवेशन माइनस साइन टी नाउ माइनस एज इट इज यानी माइनस न्यूमरेटर एज इट इज कॉस क्यूब टी इंटू रूट एक्स का डेरिवेशन वन अपॉन टू रूट एक्स यानी टू कॉस टू टी और कॉस टू टी का वापिस डेरिवेशन करेंगे माइनस साइन टू टी और टू टी का डेरिवेशन वापिस क्या हो जाएगा टू. नाउ हियर टू टू कट. ओके नाउ टेकिंग एलसीएम नाउ हियर रूट कॉस टू टी इज मल्टीप्लाई हियर वी गेट कॉस टू टी रूट कैंसल हो गया थ्री कॉस स्क्वायर टी एंड साइन टी माइनस साइन टी तो वो माइनस साइन कहां पे लगेगा आगे.
नाउ माइनस माइनस प्लस कॉस क्यूब टी इंटू साइन टू टी दैट इज टू साइन टी कॉस टी एंड डिनोमीटर इज कॉस टू टी इंटू अंडर रूट ऑफ कॉस टू टी बिकॉज एलसीएम लिया तो ये एलसीएम यहां पर मल्टी होकर नीचे डिनोमीटर में आ गया. नाउ नेक्स्ट हियर साइन टी कॉस टी इज कॉमन साइन टी कॉस टी इज कॉमन रिमेनिंग इज माइनस कॉस टू टी साइन टी कॉमन वन टाइम कॉस टी एंड थ्री एज इट इज ओके हियर थ्री एज इट इज. नाउ हियर साइन टी कॉस टी कॉमन दैट इज टू कॉस क्यूब टी एज इट इज एंड डिनोमीटर इज कॉस टू टी इंटू अंडर रूट ऑफ कॉस टू टी. कंप्लीट स्टूडेंट्स आपको यहां पर डी एक्स बाई डी टी एंड डी वाई बाई डी टी आपको मिल गया. नाउ नेक्स्ट स्टेप हियर आपको फाइंड करना है डी वाई बाई डी एक्स तो डी वाई बाई डी टी एंड डी एक्स बाई डी टी आपको मिला ओके. नाउ अब हम क्या करेंगे डी वाई बाई डी एक्स की फॉर्मूला डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू डी वाई बाई डी टी एंड डी एक्स बाई डी टी तो वहां पर वो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे ओके. नाउ डी वाई बाई डी एक्स वी गेट डी वाई बाई डी टी अपॉन डी एक्स बाई डी टी हियर डी वाई बाई डी टी मीन्स दिस ओके एंड डी एक्स बाई डी टी मीन्स दिस दिस अपॉन दिस मीन्स दोनों का डिनोमीटर सेम है वो कट हो जाएगा क्लियर. दोनों के न्यूमरेटर में साइन टी कॉस टी कॉमन है वो भी कट हो जाएगा यानी ये टर्म और ये टर्म कैंसल दैट इज माइनस थ्री कॉस टू टी इंटू कॉस टी प्लस टू कॉस क्यूब टी ओके. नाउ हियर डी एक्स बाई डी टी यानी थ्री कॉस टू टी थ्री कॉस टू टी इंटू साइन टी प्लस टू साइन क्यूब टी एज इट इज. तो स्टूडेंट्स आपके पास डी वाई बाई डी एक्स ये टर्म बाकी रहा. स्टूडेंट्स यहाँ तक भी आंसर राइट है रॉन्ग नहीं है ओके. बट हम यहाँ पे कॉस टू टी की हमारे पास फॉर्मूला है ओके. कॉस टू टी की फॉर्मूला यानी कॉस टू थीटा की तीन फॉर्मूला है कॉस स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर टू कॉस स्क्वायर थीटा माइनस वन वन माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा एंड टेन के फॉर्म में भी फॉर्मूला है वन माइनस टेन स्क्वायर थीटा अपॉन वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा. तो विच फॉर्मूला अप्लाई हियर तो न्यूमरेटर इज इन द फॉर्म ऑफ कॉस फंक्शन तो कॉस की फॉर्मूला अप्लाई करेंगे यहाँ पर यानी माइनस थ्री एज इट इज कॉस टू टी यानी कॉस टू टी मीन्स यहाँ पर कॉस टू टी की फॉर्मूला कॉस के फॉर्मेट में लिखते हैं टू कॉस स्क्वायर टी माइनस वन इंटू कॉस टी प्लस टू कॉस क्यूब टी डिनोमीटर में थ्री एज इट इज कॉस टू टी की फॉर्मूला साइन के फॉर्मेट में वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी एंड साइन टी प्लस टू साइन क्यूब टी कंप्लीट. अब आपको यहां पर क्या करना है देखो ध्यान से ये माइनस थ्री कॉस टी को अंदर मल्टी कर दो ओके. माइनस थ्री कॉस टी मल्टीप्लाई में उसको मल्टी कर देते हैं अंदर तो आपको क्या मिलेगा यहां पर स्टूडेंट्स देखो माइनस सिक्स कॉस क्यूब टी क्लियर एंड माइनस माइनस प्लस थ्री कॉस टी प्लस टू कॉस क्यूब टी डिवाइडेड बाय क्लियर माइनस सिक्स कॉस क्यूब टी ओके. ये कॉस टी है यहां पर मल्टी हुआ कॉस क्यूब टी माइनस माइनस प्लस थ्री कॉस टी एंड टू कॉस क्यूब टी सेम डिनोमीटर में हियर थ्री साइन टी मल्टीप्लाई हियर मीन्स थ्री साइन टी माइनस थ्री टू जा सिक्स साइन क्यूब टी प्लस टू साइन क्यूब टी. नाउ सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं स्टूडेंट्स तो ये बाकी का जो रिमेनिंग स्टेप्स है स्टूडेंट्स ओके वो हम यहां पर सॉल्व कर रहे हैं ओके. नाउ हियर टू कॉस क्यूब टी माइनस सिक्स कॉस क्यूब टी दैट इज डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल्स टू माइनस माइनस फोर कॉस क्यूब टी प्लस थ्री कॉस टी माइनस फोर कॉस क्यूब टी प्लस थ्री कॉस टी ओके एंड डिनोमीटर माइनस सिक्स प्लस टू माइनस फोर साइन क्यूब टी दैट इज द थ्री साइन टी एज इट इज माइनस फोर साइन क्यूब टी ओके. नाउ ध्यान से देखो स्टूडेंट्स आंसर यहां पर ऑलमोस्ट हो ही गया माइनस कॉमन निकालो तो क्या यहां पे हो जाएगा फोर कॉस क्यूब टी माइनस थ्री कॉस टी फोर कॉस क्यूब टी माइनस थ्री कॉस टी
दैट इज द फॉर्मूला ऑफ द कॉस थ्री टी थ्री थीटा यानी कॉस थ्री टी, यू नो माइनस कॉमन निकाल दो यहाँ से, ओके तो क्या होगा कॉस थ्री थीटा की फॉर्मूला फोर कॉस क्यूब माइनस थ्री कॉस थीटा, ओके तो माइनस कॉमन निकालेंगे तो देखो क्या हो गया फोर कॉस क्यूब माइनस थ्री कॉस थीटा, नीचे थ्री साइन टी माइनस फोर साइन क्यूब टी, थ्री साइन थीटा माइनस फोर साइन क्यूब थीटा, साइन थ्री थीटा दैट इज द साइन थ्री टी, वी गेट द फाइनल आंसर माइनस कॉट थ्री टी, ओके दैट इज द आंसर। स्टूडेंट्स एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थ्री मार्क्स के रिलेटेड, दो तीन बार लिखकर प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर ध्यान, x इज इक्वल टू साइन क्यूब टू टी डेरिवेशन वाली फॉर्मूला अप्लाई करो सेम यहाँ पर, फिर दोनों के डिनोमीटर और साइन टी कॉस टी कैंसिल हो जाता है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करो, न्यूमरेटर कॉस के फॉर्मेट में तो कॉस टू टी की फॉर्मूला अप्लाई करेंगे टू कॉस स्क्वायर टी माइनस वन, और डिनोमीटर में वन माइनस टू साइन स्क्वायर टी, और फिर साइन थ्री थीटा और कॉस थ्री थीटा की फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगी, ओके okay?